नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया न्यूज 28 में। आइए बात करते हैं उत्तर प्रदेश की कुछ खास खबरों की। उत्तर प्रदेश के संभल के असमोली में बारिश से गिरा मकान, आर्थिक मदद को पहुंचे समाज सेवी अनुज चौधरी। असमोली ब्लॉक में पिछले दिनों हुई बारिश से कच्चे घरों को नुकसान पहुंचा था। इसी में एक घर अब्बास अली का भी था, जिसका घर लगातार हो रही बारिश के कारण गिर गया था। घर बारिश में ढह जाने के कारण परिवार के समक्ष रहने की समस्या खड़ी हो गई थी। इसी को देखते हुए समाज सेवी चौधरी अनुज आगे आए और उन्होंने गरीब व्यक्ति की मदद के लिए उसे 50,000 की आर्थिक सहायता दी। उन्होंने आश्वासन दिया कि यदि आगे भी किसी प्रकार की सहायता की आवश्यकता हो तो वह उन्हें याद कर सकते हैं। सहायता पाकर अब्बास की खुशी का ठिकाना नहीं रहा। अब उसे आशा है कि वह अनुज चौधरी द्वारा की गई आर्थिक मदद से अपने घर का निर्माण शुरू करा सकता है। बता दें कि अनुज चौधरी ने कहा है कि यदि और भी असमोली ब्लॉक में बारिश के कारण किसी का मकान गिरा होगा तो उसको भी 50,000 से आर्थिक सहायता को आगे आएंगे। संभल संवाददाता मोहम्मद अली नकवी की रिपोर्ट। भैया जी, आप देखिए, मैंने अभी 2 दिन पहले पेपर में पढ़ा था कि हरसिंहपुर में एक गरीब व्यक्ति का मकान गिर गया। तो इसके लिए हरसिंहपुर में जैसे हमारा ब्लॉक है असमोली, और असमोली में मैं ज़्यादा सक्रिय हूँ यहाँ पे। तो असमोली ब्लॉक में मेरे में जितने भी गरीबों के घर गिरे होंगे, वो हर गरीब के लिए मेरी तरफ से 50,000 की आर्थिक मदद रहेगी। और उसी को लेके मैं आज पहली बार यहाँ हरसिंहपुर गाँव में आ गया हूँ। बाकी और भी जो गाँव हैं उनमें भी मुझे जाना है। परिजनों को जो आर्थिक मदद आपने पहुंचाई है, उनको कैसा लगा? जी देखो, अगर किसी की हम सहायता करेंगे उसे अच्छा ही लगेगा, तो अच्छा लगा है उन्हें भी, और उसी से हमें खुशी मिलती है। बहुत बहुत धन्यवाद। अनुज चौधरी जी द्वारा जो आर्थिक मदद की गई है, आपको कैसा लग रहा है? बढ़िया, अच्छा लग रहा है, बहुत बढ़िया लगा जी, धन्यवाद, बहुत शुक्रिया। बहुत अच्छा करा, आगे जो भी कराया इन्होंने बहुत ही बढ़िया करा। गरीब आदमी की सहायता करना बहुत बढ़िया है। अब हुआ है, आपको कैसा लग रहा है? बढ़िया लग रहा है मेरे को। आप संतुष्ट हैं इस मदद से? बहुत बढ़िया बहुत संतुष्ट है।